Good morning class, this is Nubia Rahat. Welcome back to the online study of Max Divine. I hope you all are fine. Dear students, as you all know that there are 5 vowels in English alphabet. A, E, I, O and U. We have learned about A and E. Today we will learn about vowel I. So let's start. Dear students, this is sound of vowel I on page number 14. Sound of vowel I. Sound of vowel I. Short sound is E. The short sound of vowel I is E. यानी वॉवेल आई का शॉर्ट साउंड होता है ई. तो चलिए, जैसे के आई की किट, के आई टी किट हैज़ शॉर्ट आई साउंड. किट में वॉवेल आई का शॉर्ट साउंड है. किट साउंड्स लाइक लिट. किट की तरह लिट में भी वॉवेल आई का शॉर्ट साउंड होता है. चलिए अब हम रीडिंग स्टार्ट करते हैं. सबसे पहले हम करेंगे शॉर्ट साउंड ऑफ वॉवेल आई. FIN फिन. जैसा कि आपको बताया गया है, शॉर्ट साउंड ऑफ वॉवेल आई इज ई. तो FIN फिन. PIN पिन. TIN टिन. WIN विन. DIG डिग. FIG फिग. PIG पिग. WIG विग. HIM हिम. SIM हिम सिम. TIM टिम. VIM विम. DIP डिप. HIP हिप. SIP सिप. TIP टिप. FILL फिल. KILL किल. PILL पिल एंड WILL विल. ये थे शॉर्ट साउंड ऑफ वॉवेल आई से रिलेटेड वर्ड्स. अब हम करेंगे लॉन्ग साउंड. लॉन्ग साउंड ऑफ वॉवेल आई. द लॉन्ग साउंड ऑफ वॉवेल आई इज आई. आई का लॉन्ग साउंड है आई. क्या होता है? लॉन्ग साउंड होता है आई. जैसे KITE काइट. लेटर ई हैज़ नो साउंड. काइट में लेटर ई का कोई साउंड नहीं होता. बट मेक्स आई साउंड लॉन्ग. लेकिन आई के साउंड को लॉन्ग बना देता है. अब जैसे हम रीडिंग करेंगे, लॉन्ग साउंड ऑफ वॉवेल आई इज आई. जैसे DINE डाइन. FINE फाइन. MINE माइन. WINE वाइन. HIDE हाइड. RIDE राइड. SIDE साइड. WIDE वाइड. FILE फाइल. MILE माइल. PILE पाइल. TILE टाइल. BITE बाइट. LITE लाइट. RITE राइट. SITE साइट. DIVE डाइव. FIVE फाइव. HIVE हाइव. LIVE लाइव. तो ये थे वॉवेल आई के लॉन्ग साउंड वर्ड्स जिनकी हमने अभी रीडिंग की. आज हमने साउंड ऑफ वॉवेल आई के शॉर्ट साउंड एंड लॉन्ग साउंड से रिलेटेड वर्ड्स की रीडिंग की. आई होप सभी स्टूडेंट्स को अच्छी तरह से समझ में आ गए होंगे. चलिए अब वॉवेल आई से रिलेटेड हम एक्सरसाइज स्टार्ट करते हैं. नाउ इट्स प्रैक्टिस टाइम. ये है वॉवेल आई से रिलेटेड एक्सरसाइज.
टिक द वर्ड्स विच हैव शॉर्ट आई साउंड। आपको टिक करना है जो कि वॉवेल आई के शॉर्ट साउंड है। क्रॉस विच हैव लॉन्ग साउंड, और आपको क्रॉस करना है जो वॉवेल आई का लॉन्ग साउंड है। जैसे PIN पिन, पिन में वॉवेल का शॉर्ट साउंड है तो आप इस पर टिक करेंगे। TIN टिन में भी वॉवेल आई का शॉर्ट साउंड है तो इसमें भी आप टिक करेंगे। KITE काइट, काइट में वॉवेल आई का लॉन्ग साउंड है तो आप इस पर क्रॉस करेंगे। FIVE फाइव, फाइव में भी वॉवेल आई का लॉन्ग साउंड है तो इसमें भी आप क्रॉस करेंगे। इस तरह से आप ये एक्सरसाइज कंप्लीट करेंगे। सेकेंड, राइट दीज वर्ड्स एट देयर करेक्ट प्लेस। यहाँ कुछ वर्ड्स दिए गए हैं, इन्हें आपको करेक्ट प्लेस पे फिल करना है। यहाँ वॉवेल आई के शॉर्ट साउंड एंड लॉन्ग साउंड दिए गए हैं। इन वर्ड्स में से देखकर आपको शॉर्ट साउंड की जगह शॉर्ट साउंड वर्ड्स नोट करने हैं एंड लॉन्ग साउंड की जगह लॉन्ग साउंड वर्ड्स आपको यहाँ नोट करने हैं। नाउ इट्स योर इंग्लिश कॉपी वर्क। स्टूडेंट्स, ये फिल इन द ब्लैंक्स विद द साउंड ऑफ वॉवेल आई। ये फिल इन द ब्लैंक्स हैं वॉवेल आई से रिलेटेड। ये आपको अपनी इंग्लिश की कॉपी में नोट करना है एंड फिलअप्स आपको फिल करनी है। सभी स्टूडेंट्स अपने वर्क पर अपना नेम, क्लास एंड डेट ज़रूर मेंशन करेंगे। दैट्स ऑल फॉर टुडे। आज इंग्लिश क्लास में इतना ही। नेक्स्ट क्लास में हम नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करेंगे। ओके, थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे।